मॉर्निंग डियर पेरेंट्स, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। बेटा ये वीडियो मैंने स्पेशल पेरेंट्स के लिए बनाया है क्योंकि जब वो सही फोनेटिक साउंड बोलेंगे तभी बच्चे सही बोलेंगे। अगर बच्चा कुछ रॉन्ग करेगा तो पेरेंट्स ही उनको गाइड करेंगे। तो जब मैम अब आपको ये फोनेटिक साउंड स्पीक करवाएगी अच्छे से, और आपने पेरेंट्स ने भी बोलनी है और बच्चों ने भी बोलनी है, ठीक है। चलो अभी मैम के साथ साथ बोलो पीछे पीछे, पेरेंट्स भी और बच्चे भी, ठीक है। आज हम आप दोनों सीखेंगे। स्पीक ए एप्पल, ए एप्पल। जब तक आपके माउथ से ए नहीं निकलता, क्योंकि ए निकलता ही नहीं है, अ निकलता है, आ निकलता है। ए एप्पल। बी ब बॉल। बी ब बॉल। सी क कै नहीं निकालना, क सी क कैट। डी ड नहीं, डॉग। ई की साउंड बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। जब आप आगे आप वोवेल्स करोगे क एट अ कैट, तब ये साउंड्स काम आएंगी ए ई आई ओ यू की। ई ए ए ए ए ई ए एलिफेंट। एफ फ फिश। जी ग ग्रेप्स। एच ह hen। आई ई इंक पॉट। जे जॉकर। मैम के साथ पेरेंट्स ने और बच्चों ने दोनों ने स्पीक करना है। के काइट। स्पीक। एल लायन। स्पीक करना है बेटा, शर्म नहीं करनी किसी ने भी। एम मंकी। एन नेस्ट। ओ ऑरेंज। आज जब वर्क करोगे ना तो स्पीक करके करना अपना। पी प पैरेट। क्यू क्वीन। आर रैबिट। स्पीक। एस सन। एस सन। टी टाइगर। यू अम्ब्रेला। वी वैन। डब्लू वॉच। एक्स मिस्ट्री। वाई याक। जेड ज़ीब्रा। अभी वन टाइम और सी ओनली फोनेटिक साउंड। मैम के साथ सिर्फ अब फोनेटिक साउंड बोलो। ए ब क। स्पीक करो पीछे पीछे मैम के। ड ए फ ग ह ई ज क ल न ओ प क्व र स ट
अ व वा कस य ज। ओके बेटा, ये रीड करते हुए मुझे वीडियो सेंड करना है सब बच्चों ने कि आप सही रीड करें या नहीं। आप चाहो तो मम्मी को बोलना ऐसे कार्ड्स बना देगी, नहीं तो चार्ट पे, नहीं तो आप नोटबुक पे या बुकलेट पे भी रीड कर सकते हो। ठीक है, करेक्ट प्रोनाउंसिएशन मैम को बार बार वीडियो सेंड कर सकते हो आप कि मैम मैं स्पीक सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। ठीक है बेटा, बाय।